कॉफलेट, हल्दी कफ, सपट, आयुसास अडुल्सा, ओमकार अडुल्सा, वारसा, डाबर हनी टच, हमदर्द जोशीना। तो यहाँ पे देख रहे हो पहले नंबर पर कॉफलेट हिमालय कंपनी इसको बनाती है। ड्राई इरिटेशन कफ एंड एलर्जिक कफ के लिए काम आता है। अगर बच्चा है तो 3 साल से 12 साल का बच्चा है तो उसको आधा से लेकर 1 टीस्पून दीजिए, मतलब 2.5 से 5 ml। और अगर बड़ा है तो 10 ml पिलाइए। इसकी प्राइस 90 रुपये है। 3/2025 तक ये चलेगा। तो लेते समय एक्सपायरी जरूर देख ले। दूसरे नंबर पर हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप है। एक सर्दी खांसी धूम्रपान एवं एलर्जिक कफ और बंद नाक में अत्यंत गुणकारी है, ऐसा कंपनी दावा करती है। और यहाँ पे इंग्लिश में दिया गया है। और अगर इसकी प्राइस की बात किया जाए तो ये 80 रुपये का है। ये नवंबर 2024 तक चलेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छी है। महावीर एंड महावीर कंपनी इसको बनाती है। बच्चों व बड़ों के लिए दोनों काम आता है ये। और 2 से 3 टीस्पून फुल चिल्ड्रेन के लिए है और 10 ml बड़ों के लिए है। लगभग सेम ही क्वांटिटी सभी में रहता है। और सपट आयुसास अडुल्सा, ये भी इस समय सर्दियों में ज़्यादा चलता है और काफ़ी कारगर भी है। अडुल्सा तुलसी हल्दी, इसमें कई चीज़ मिलाकर बनाया गया है। यहाँ पर देख रहे हो बहुत सारी चीज़ें मिलाकर बनाया गया है। और डोजेस सभी का सेम है। बच्चा अगर है तो 2.5 से 5 ml दीजिए 2 से 3 बार। 3 बार ज़्यादा दीजिए, अगर ज़्यादा खांसी है तो 3 बार, अगर कम है तो 2 बार। और बड़ों के लिए 10 ml। यहाँ पे 90 रुपये का ये है। एक्सपायरी ज़रूर चेक कर ले कोई भी सिरप लेते समय। और यहाँ पर ये देख रहे हो ओमकार आयुसास मंदिर, ये ओमकार अडुल्सा है और ये भी काफ़ी कारगर है। यहाँ पे मराठी में कुछ लिखा गया है। और यहाँ अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये जो है 90 रुपये का ही है और ये 25 तक चलेगा। तो इसमें सभी आयुर्वेदिक ही हैं, कोई जो है एलोपैथिक मेडिसिन नहीं है। वासा इसको सांडू कंपनी बनाती है खांसी के लिए हर्बल सिरप, जैसा कि देखो तुलसी और अडुल्सा मिलाकर बनाया गया है। और यहाँ पे क्या क्या इसमें मिलाया है वो भी दिया गया है। तो इसकी प्राइस की बात करें तो ये 85 रुपये है। 100 ml इसमें है। 10/2024 तक ये चलेगा। तो बहुत सारे इसमें, इसको पीने से ये क्या करता है कि कफ को पतला करके बाहर निकालता है। डाबर हनी टच जो काफ़ी फेमस है, इसका प्रचार टीवी में भी आप लोग देखे होंगे। ये 115 रुपये का ये है। 6/2025 तक चलेगा। हनी तुलसी मुलेठी सुंठी मिलाकर बनाया गया है। काफ़ी लोग इसको लेकर जाते हैं। लगभग हर मेडिकल पे ही ये उपलब्ध है। यहाँ पे चिल्ड्रेन और बड़े लोग भी पी सकते हैं इसको। तो क्वांटिटी उसमें दिया गया। हमदर्द जोशीना हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडी 75 रुपये का है। 100 ml इसमें है। 9/2025 तक चलेगा। तो इस तरह से आप देख रहे हो टोटल 7 कप सिरप है। और इसको मैं शॉर्टकट में बताया, एकदम डिटेल में नहीं बताया हूँ। अगर डिटेल में देखना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं वीडियो डिटेल में एक एक कप सिरप का अलग अलग से बताऊँगा।